स्कैम्स, घोटाले, धोखाधड़ी, जम्मू कश्मीर में आए दिन ऐसी चीज़ें सामने आ रही है। चाहे वो पॉलिटिकल स्कैम हो, एसएमसी स्कैम हो, बैंक्स के स्कैम हो या कोई और, जम्मू कश्मीर में अब ये आम बात हो गई है। आप अंदाज़ा लगा लीजिए यहाँ पर मैनेजमेंट क्या है स्कीम्स की, इतने बड़े घोटाले। हैरानकुन बात ये है जो अभी हमारे सामने ये आया है कि फर्नीचर, वेंटिलेटर्स, इनमें घोटाले। कल को आप फिर खुदा न खास्ता कफन में भी कमीशन देखेंगे, कफन में कितना। अब मुझे बताइए वहाँ जो बॉक्सेस मिल रहे थे डेड बॉडीज़ के लिए, वो उन्होंने परचेज किया या उसमें भी कोई घोटाला? खुदा का खौफ भी नहीं है उनको, कम से कम हमें ये तो बताए सच है क्या। Myself have been the victim of this monopoly, जो वहाँ पे डायरेक्टर स्कीम्स खुलेआम मोनोपोली कर रहे हैं। I remember in 2017 I went there along with my colleague Zohaib Ashraf. We went there to file a report on the complaint of patients कि यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि हमने बहुत सारी वहाँ पे चीज़ें सुनी कि एम्बेजलमेंट ऑफ फंड्स हो रहे या कुछ बहुत सारी चीज़ें हो रही। सिक्योरिटी अचानक आ गई यहाँ पे, उनकी सिक्योरिटी टूट पड़ी और उनने हमारे कैमरास जब्त कर लिए और हमने जो भी रिकॉर्ड किया था वो डिलीट करवाया हमसे। मुझे समझ नहीं आ रहा है, मतलब एक ही बंदा यहाँ पे 10-10 साल 5-5 साल कुर्सी पकड़ के रहता है। आई डोंट अंडरस्टैंड दिस वे, इट्स नॉट गोइंग टू, ये हमारी स्मूथ फंक्शनिंग कैसे होगी फिर? गवर्नमेंट का अनदेखा करना इस बात की अक्कासी करता है कि कहीं ना कहीं इन्हें ऐसा कोई आशीर्वाद है जो इन्हें कहीं पर जिम्मेदार नहीं ठहरा रहा, जो इन्हें अकाउंटेबल नहीं बना रहा, जो इन्हें किसी भी लूप होल की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर नहीं थोपता। मैं हूं राहनदा और खैर मकदम है आपका तामिर इरशाद मल्टीमीडिया में। बात करते हैं स्कीम सोरा की, जो आए दिन अपने कोविड पेंडेमिक में अपने काम की वजह से सुर्खियों में बना है। वही आज जम्मू कश्मीर का वाहिद और बड़ा तिब्बी मरकज़ कहा जाने वाला स्कीम सोरा अब स्कैम की वजह से भी सुर्खियां बना रहा है। स्कीम्स सोरा में लाखों करोड़ों नहीं बल्कि अब्दों का कोविड वेंटिलेटर स्कैम सामने आया है। ये कोई पहली बार नहीं है कि जम्मू कश्मीर के स्कीम्स में ऐसी वारदात सामने आई हो, चाहे वो कोविड के दौरान ही मास्क स्कैम हो, चाहे वो पीपी किट्स का स्कैम हो, लेकिन स्टिल कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। स्पेशली अगर हम बात करें इस पैंडेमिक की, जब एक पेशेंट जब डॉक्टर्स के पास जाता है, एक भरोसा लेके जाता है, वो एक उम्मीद से जाता है, क्योंकि सब ऊपर वाले के अल्लाह मियां के पास भी सबसे ज़्यादा जो अहम रुतबा है वो एक डॉक्टर का होता है। लेकिन वही जब ऐसे डॉक्टर्स, ऐसे मराकिज़ एक पेशेंट के साथ ऐसे स्कैम करे, ऐसे घोटाले करे, तो एक पेशेंट कहाँ जाए, उसका भरोसा टूट जाता है। एट द एंड अगर देखा जाए तो आम जनता का ही यहाँ पे लॉस होता है। तो हमने इस मुद्दे के बारे में जब कुछ सोशल एक्टिविस्ट, कुछ जर्नलिस्ट से बात की, उनका क्या कहना था आइए जानते हैं। तो इसी मुद्दे पे हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है एक सोशल एक्टिविस्ट जनाब इनामुन नबी साहब। सर, आपसे हम जानना चाहेंगे जो ये कोविड पैंडेमिक के दौरान जो ये वारदात सामने आई है स्कीम्स में, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, ये आज की बात नहीं है। लास्ट टाइम भी हमने जब फर्स्ट वेव पैंडेमिक की हुई तो हमने उस टाइम भी कहा कि थोड़ा सा आप सेग्रीगेट करें, मैं आपको सीक्वेंस दे रहा हूँ। तो उस टाइम हमने कहा कि आप जिस इमरजेंसी वार्ड में कोविड पेशेंट्स को रख रहे हैं उसी में आप नॉन कोविड को भी रख रहे हैं, इसमें ट्रांसमिशन का ख़तरा है। ट्रॉलीज़ हम नॉन कोविड के लिए भी वही इस्तेमाल करते थे और कोविड के लिए भी वही इस्तेमाल करते थे। उस पर भी काफ़ी सारे वहाँ पर ये तो एक जेन्युइन बात थी। उस टाइम वहाँ डायरेक्टर साहब के भी रिलेटिव हो सकते थे, किसी के भी रिलेटिव हो सकते थे, मेरे भी हो सकते थे, मैं खुद भी हो सकता था।
लेकिन पता नहीं सिस्टम क्या है, तो उन्होंने उस पर भी काफ़ी सारा डायरेक्टर साहब ने शोर मचाया, लोगों को वहाँ दबाने की कोशिश की। आज जब फिर से एक बड़ा खुलासा सामने आया आपकी वसादत से, तमील इरशाद पर कंटिन्यू 2-3 एडिटोरियल्स मैंने पढ़े, एक्सेलशियर में एक बहुत बड़ा रिपोर्ट आया, और भी जो हमारे सोशल मीडिया पर चैनल्स हैं उनकी वसादत से ये पता चला है कि जो टेंडर फ्लोट होने से पहले ही वो चीज़ें मंगवाई गई है जो टेंडर नोट्स में पूछी गई है, टेंडर जिन चीज़ों के लिए निकाली गई है। ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मैडम, जब यहाँ पर लोग अपना घर बार छोड़कर दूसरे लोगों की मदद करते हैं, जो गरीब लोग हैं, इनफैक्ट गरीब लोगों ने भी अपनी तरीके से इन देयर लिटिल कैपेसिटी दे हैव हेल्प्ड देयर ओन पीपल, बाकी लोगों की हेल्प करते हुए, कोई गैस सिलेंडर, ऑक्सीजन सिलेंडर देकर, कोई ट्रांसपोर्ट देकर, कोई फूड दे रहा था या कोई और। तो ऐसे में आप देख रहे हैं, आप अंदाज़ा लगा लीजिए यहाँ पर मैनेजमेंट क्या है स्कीम्स की। इतने बड़े घोटाले, खुदा का खौफ भी नहीं है उनको, कम से कम हमें ये तो बताए सच है क्या, ये भी नहीं बता रहे। जो मैं अभी आपका एक रिपोर्ट देख रहा था उसमें ये कह रहा है कि डायरेक्टर साहब हाइड एंड सीक खेल रहे। कम से कम एक वाइट पेपर सामने आना चाहिए, क्या सही है क्या गलत है। लोगों में भी काफ़ी लोग भी इसमें तजज़ुब के शिकार हुए हैं कि आखिर स्कीम्स में हो क्या रहा है। देयर इज़ एब्सोल्यूट मिसमैनेजमेंट। और मैं आपकी वसादत से अगर स्कीम्स के आला हुकाम देखते होंगे उनको बताना चाहते हैं कि गवर्नर इंतज़ामिया, मुझे पूरी उम्मीद है जहाँ तक हमने LG साहब का काम करने का तरीका देखा है, और नए जो हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब है, ही इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट JK कार्टर ऑफिसर। हमारे लिए खुशकिस्मती है कि ही हैज़ टेकन ओवर एज द चीफ सेक्रेटरी। मुझे पूरी उम्मीद है कि वो इस मिसमैनेजमेंट को बर्दाश्त नहीं करेंगे। पॉलिसी जो प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सिक्किम इंस्टीट्यूट के हवाले से कोविड फंड में खुर्द बुर्द वेंटिलेटर्स और बेड्स के हवाले से वहाँ करोड़ों रुपए के सकंडल के बारे में जो अखबार और प्रिंट मीडिया के हवाले से खबरें आ रही हैं, इससे रियासती अवाम बिलखुसूस वादी के अवाम में तशवीश की लहर हो रही है, क्योंकि ये इंस्टीट्यूशन एक प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है, वादी के अवाम की और रियासती अवाम की आखिरी उम्मीद है। यहाँ के मुलाजिमों ने, वहाँ के फैकल्टी मेंबर्स ने, सीनियर जूनियर फैकल्टी मेंबर्स ने खून पसीना इकट्ठा करके इस इंस्टीट्यूशन को बनाया है। लोग उनकी दुआएं हैं इस इंस्टीट्यूशन के साथ। लेकिन अगर जो मीडिया के हवाले से रिपोर्ट आया है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया में जो रिपोर्ट आया है जर्नलिस्ट की तरफ से, अगर वो रिपोर्ट सही है तो सरकार उस हवाले से आज तक सरकार की तरफ से कोई मस्बत कदम नहीं उठाया जा रहा है, कोई इंक्वायरी कमेटी नहीं बिठाई जा रही है। अगर कोई वहाँ से खरुद बरुद है, सरकार को इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, सरकार को इमीडिएटली इसमें रिएक्ट करना चाहिए। ये एक प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है, यहाँ के हमारे लाखों लोगों की ज़िंदगियाँ उसके साथ वाबस्ता है। अगर ऐसे इंस्टीट्यूशन के बारे में अखबार, प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कोई बात आ जाए खरुद बरुद के हवाले से, इसमें वेंटिलेटर्स में खरुद बरुद के हवाले से, बेड्स के हवाले से खरुद बरुद, और कंस्ट्रक्शन में और बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर वहाँ रसकशी के हवाले से जो बातें चल रही है, सरकार को सीरियसली ली जाना चाहिए। तो हमारे साथ इसी मुद्दे पे बात करने के लिए जुड़े हैं बिलाल भट्ट साहब, जो पेशे से एक जर्नलिस्ट है। तो सर, आपसे जानना चाहेंगे, जो ये मल्टी करोड़ स्कैम चल रहा है स्कीम 16 में, तो आप इस बारे में क्या कहेंगे? जी, मैं तो इस पे ये कहूँगा, आई माई सेल्फ हैव बीन द विक्टिम ऑफ दिस मोनोपली, जो वहाँ पे डायरेक्टर स्कीम्स खुलेआम मोनोपली कर रहे हैं। आई रिमेंबर इन 2017 आई वेंट देयर अलॉन्ग विद माई कलीग ज़ुहैब अशरफ। We went there to file a report on the complaint of patients कि यहाँ पे ऐसा हो रहा है, कि हमने बहुत सारी वहाँ पे चीज़ें सुनी कि एम्बेजलमेंट ऑफ फंड्स हो रहे या कुछ बहुत सारी चीज़ें हो रही। तो मुझे लगता है कि फेयर रिपोर्टिंग के लिए दे शुड हैव अलाउड अस। हम जब वहाँ गए तो वी स्टार्टेड टेकिंग बाइट्स फ्रॉम पेशेंट्स, जो हमारा काम होता है, एक जर्नलिस्ट का काम होता है कि लोगों की ग्रीवेंस सरकार तक पहुँचाना। हम वहाँ पे गए तो फिर हमने क्या देखा कि सिक्योरिटी अचानक आ गई, हम पे उनकी सिक्योरिटी टूट पड़ी और उनने हमारे कैमरा जब्त कर लिए और हमने जो भी रिकॉर्ड किया था वो डिलीट करवाया हमसे। उसके बाद ये जो अहंगर है, डॉक्टर अहंगर हैं, इनको सस्पेंड किया गया था। मुझे समझ नहीं आ रहा है, मतलब एक ही बंदा यहाँ पे 10-10 साल 5-5 साल कुर्सी पकड़ के रहता है। आई डोंट अंडरस्टैंड दिस वे, इट्स नॉट गोइंग टू, ये हमारी स्मूथ फंक्शनिंग कैसे होगी फिर। जो भी इंस्टीट्यूट है, जैसे कि ये स्कीम्स की बात करें, एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है, अनफॉर्चुनेट एक मोनोपोली चल रही है वहाँ पे।
खुलेआम मोनोपली चल रही है। मतलब अगर डॉक्टर्स ने प्रोटेस्ट किया, एक्टिविस्ट्स कह रहे हैं कि मतलब डायरेक्टर बदलना चाहिए, तो क्यों नहीं बदल रहा है डायरेक्टर? अगर बीजेपी दावा करती है, बीजेपी सरकार दावा करती है कि करप्शन को हटाएंगे, करप्ट ऑफिशियल्स को हटाएंगे, तो क्यों नहीं हटा रहे इसको? तो हमारे साथ और एक मेहमान जुड़े हैं, सोशल एक्टिविस्ट उमर भट्ट साहब। इनसे भी हम जानेंगे जो ये स्कीम्स में जो ये स्कैम चल रहा है इसी हवाले से। तो सर आपसे मैं जानना चाहूँगी, जो इस स्कीम सोरा में जो स्कैम हुआ है कोविड पैंडमिक के दौरान स्पेशली, तो आपकी क्या राय इस बारे में, क्या कहेंगे आप इस बारे में? कोविड के मुतालिक बहुत सारी ऐसी जगहें हैं एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस हो या कोविड रिलेटेड जितने भी महकमा जात, जिन्होंने इस हंगामी सूरत हाल में लोगों की रेस्क्यू के लिए, लोगों की भलाई के लिए, फॉर द वेलफेयर ऑफ पीपल, जो सेंट्रल एडेड फंडिंग थी रिलेटेड टू कोविड-19, उसमें बहुत ज़्यादा बेज़ाब्तिगियाँ है। और ये जो हाल ही में इंकिशाफ हुआ है सोरा मेडिकल इंस्टीट्यूट में, जहाँ डायरेक्टर एजी आहंगर साहब की निगरानी में ये सब कुछ देखने को मिल रहा है। लगातार कई महीनों से हरफ तनकीद का निशाना डायरेक्टर स्कीम्स एजी आहंगर साहब जो बन रहे हैं। गवर्नमेंट का अनदेखा करना इस बात की अक्कासी करता है कि कहीं ना कहीं इन्हें ऐसा कोई आशीर्वाद है जो इन्हें कहीं पर जिम्मेदार नहीं ठहरा रहा, जो इन्हें अकाउंटेबल नहीं बना रहा, जो इन्हें किसी भी लूप होल की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर नहीं थोपता। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनसे वाज़िया हो रहा है कि एक पैट्रनेज है गलत चीज़ों में, एक ऐसी पैट्रनेज जहाँ अच्छी खासी इंकिशाफ चीज़ें हो रही हैं जिनमें किसी का ठीक ठाक इन्वॉल्वमेंट होना, वो चाहे वहाँ के डॉक्टर साहिबान का एक मुश्तरका मेमोरेंडम एलजी साहब को पेश किया गया, या विसल बॉलर बेशतर ऐसे लोग जिन्होंने बार बार हुकूमत वक्त, सेंट्रल गवर्नमेंट और खुसूसन मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को ये इंटीमेट करने की कोशिश की कि सिक्किम्स एक ऐसा इंस्टीट्यूट है, एक ऐसा मरकज़ी हैसियत में एक बीमारों की अल्टीमेट ऑप्शन है जहाँ उनके साथ वाबस्ता उनके जज्बात जुड़े हुए हैं, उनके साथ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी का मंज़र देखने को मिल रहा है। लेकिन ये अनदेखा करना, ये पॉलिसीज़ कुछ इशारा दे रही है हमें कि कहीं ना कहीं इन्हें एक पैट्रनेज है जिसकी वजह से कोई भी लॉ स्क्रूनाइजिंग एजेंसीज़ इस चीज़ का संजीदा नोटिस नहीं ले रही। तो ऐसी जो ये वारदातें हैं, ऐसे जो स्कैम्स हैं, ये पहली बार नहीं हुए हैं वहाँ पे। चाहे हम कोविड के दौरान ही मास्क का स्कैम देखें या पीपी किट्स का, तो ऐसी वारदातें होती रहती है लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो क्या कहेंगे आप इस बारे में? पीपी किट्स के बारे में, बाकी चीज़ों के बारे में खबरें आती रही। मैंने इस दौरान भी, जब सेकेंड वेव के दौरान भी मैंने ये कहा कि सरकार आंकड़े दे रही थी कि हमारे पास रेमडेसिविर इंजेक्शन कुछ हॉस्पिटल में कितनी है, लेकिन आपने भी खुद देखा होगा कि कई सारे पेशेंट्स थ्रू सोशल मीडिया नेटवर्क, थ्रू सिविल सोसाइटीज़, थ्रू सोशल एक्टिविस्ट ये बता रहे थे हमारे पास सिक्किम्स में रेमडेसिविर के इसके पास नहीं है, इसके पास नहीं। आई टू रिसीव टू मेनी कॉल्स फ्रॉम द पेशेंट्स एंड देयर अटेंडेंट्स कि हमें रेमडेसिविर चाहिए। मैंने उस वक्त भी ट्वीट करके ये कहा कि दोनों में से कोई झूठ बोल रहा है, या सरकार झूठ बोल रही है या सिक्किम्स एडमिनिस्ट्रेशन झूठ बोल रही है। सरकार कह रही है हमने इंजेक्शन दिए, सिक्किम्स में पेशेंट्स कह रहे हैं हमें मिल ही नहीं रहा है, लेकिन सरकार ने दिए। आई एम विटनेस टू दिस फैक्ट, सरकार ने दिए क्योंकि सरकार ने आंकड़े लोगों के सामने रखे हमने किस हॉस्पिटल में कितने पेशेंट्स को दिए। अगर सीडी हॉस्पिटल में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं, सीडी हॉस्पिटल में मैंने आई हैव ऑब्जर्व्ड, आई वाज देयर एज ए वॉलंटियर, मैंने खुद देखा वहाँ किस तरह वो केयर करते हैं पेशेंट्स का, एज इफ़ यू आर इन प्राइवेट हॉस्पिटल। एनीबडी जो भी कोई वहाँ पर था उसको ऐसे फील होता था जैसे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में, उसको इंजेक्शन बेड पर आता था, उसको कहीं मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वाई नॉट दैट सिस्टम इन द स्कीम्स एडमिनिस्ट्रेशन? उनके पास रिसोर्स सीडी हॉस्पिटल से ज़्यादा है। तो हैरानकुन बात ये है जो अभी हमारे सामने ये आया है कि फर्नीचर, वेंटिलेटर्स, इनमें घोटाले। वेंटिलेटर लाइफ सेविंग चीज़ कोई है, अगर आप इनमें भी कल को आप फिर खुदा न खासा कफन में भी कमीशन देखेंगे, कफन में कितना। अब मुझे बताइए वहाँ जो बॉक्सेस मिल रहे थे डेड बॉडीज़ के लिए, वो उन्होंने परचेज़ किया या उसमें भी कोई घोटाला? देयर शुड बी थॉरो कंप्लीट इन्वेस्टिगेशन। आई अपील थ्रू योर मीडिया टू ऑल द अथॉरिटीज़ इंक्लूडिंग द लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब
हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब कि इसकी पूरी और पूरी तहकीकात होनी चाहिए। जम्मू कश्मीर सिविल सोसाइटी फोरम को लगता है ये एक तशवीशनाक मामला है, इससे रियासती आवाम के जहनों में एक तशवीश पैदा हुआ है, ये पब्लिक डोमिनियन में बात आ गई है, लोगों की अदालत में ये बात पहुंची है और लोग देख रहे हैं कि अगर ये बातें हो रही है तो सरकार की तरफ से आज तक 2-3 दिन में कोई इसमें कार्रवाई नहीं हुई है। सरकार को फौरी तौर इस इंस्टीट्यूशन को बचाने के लिए और जो भी अगर हकीकी मानों में किसी ने इसमें कोई इन्वॉल्व है, किसी ने कोई फ्रॉड किया है, किसी ने कोविड पैसों में खुरुद बुरुद किया है, किसी ने वहाँ लूट मचाया है, कोई भी जो भी इन्वॉल्व हो, चाहे छोटा अफसर हो या बड़ा अफसर हो या मोर लाइव देन किंग हो, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अक्सर हम देख रहे हैं पिछले कई सालों से जब भी स्कीम्स में डायरेक्टर की बात आती है, कोई डायरेक्टर रिटायर होता है, दूसरे डायरेक्टर को बनाने की बात आती है, तो इसमें पॉलिटिक्स, इसमें ब्यूरोक्रेसी इन्वॉल्व होती है। ये क्या माजरा है? अगर किसी को रिटायर होना है तो वहाँ सरकार को मेरिट के हवाले से, सरकार को सीनियरिटी के हवाले से इससे पहले ही इंतज़ाम करने चाहिए ताकि इंस्टीट्यूशन तबाही के दहाने पर न पहुँचे, क्योंकि इस इंस्टीट्यूशन को वहाँ के मुलाजमों या यहाँ के आवाम की दावों की वजह से, यहाँ के आवाम के ताउन की वजह से इस इंस्टीट्यूशन ने तरक्की किया। इस इंस्टीट्यूशन हमारे दिलों में बस रहा है, हमारे लिए आखिरी उम्मीद ये इंस्टीट्यूशन, हमारे बीमारों के लिए आखिरी उम्मीद है। ये प्राइमरी इंस्टीट्यूशन है। इस इंस्टीट्यूशन के बका को, इस इंस्टीट्यूशन के स्टेटस को, इस इंस्टीट्यूशन में जो वर्क कल्चर को, उसको बहाल करने के लिए सरकार को इमीडिएटली इकदाम करने चाहिए। और अगर कहीं इस इंस्टीट्यूशन में कहीं खुर्द बरुद हुआ है या कोई इसमें इन्वॉल्व है, सरकार को उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए और जो मीडिया रिपोर्ट्स उनको सीरियसली सरकार को लिया जाना चाहिए इस इंस्टीट्यूशन को बचाने के हवाले से, क्योंकि वहाँ के मुलाजमों ने, वहाँ के फैकल्टी मेंबर्स ने इस कोविड में जो काम किया है, अपनी जानों का नजराना पेश करके यहाँ के आवाम की खिदमत किया, यहाँ के बीमारों की खिदमत किया है, कोविड को डिफीट करने के लिए काम किया है, उनको मैं सल्यूट करता हूँ। लेकिन ये इंस्टीट्यूशन हम सब की मुश्तरका प्रॉपर्टी है, ये आवाम की प्रॉपर्टी है। आवाम की अदालत में बात आए, हमारा हक बनता है जम्मू कश्मीर सिविल सोसाइटी का, हम इसमें बात करें और सरकार से ये मुतालबा करें कि इस इंस्टीट्यूशन में जो भी अगर कोई गलत काम हो रहा है, कोई माल प्रैक्टिस हो रही है, कोई रिश्वत सतानी हो रहा है, कोई भी गलत काम हो रहा है इस इंस्टीट्यूशन को खराब करने के लिए, उन आदमियों को सख्त सजा दी जानी चाहिए। ऐसे स्कैम्स पहली बार नहीं हुए, ऐसी वारदातें खाली स्कीम्स में नहीं, बाहर भी पेश आ रही हैं। अगर हम स्कीम्स की बात करें तो इस बारे में कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है, तो आप क्या कहेंगे इसके बारे में? और क्या आपकी अपील रहेगी गवर्नर साहब से, क्योंकि जिस हिसाब से हम उनका काम देख रहे हैं, जो वो फास्ट काम कर रहे हैं, तो आपकी क्या अपील रहेगी उनसे? देखिए, मैं एलजी साहब का मैंने रिसेंटली अभी आप देखिए, एक बच्ची ने एक अपील डाली थी, एक नन्ही सी बच्ची ने अपील डाली और किस तरह उन्होंने रिएक्ट किया, उससे लगता है कि एलजी साहब बहुत सीरियस हैं कश्मीर को लेके और यहाँ की डेवलपमेंट को लेके। और बीजेपी ने भी, मैं नहीं कहूँगा कि बहुत सारा जो करप्ट ऑफिशियल्स यहाँ पे थे, जैसे पटवारी, उन पे क्रैकडाउन किया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन लोगों के सामने एक बंदा, ही हैज़ बिकम ए सोर इन द आई ऑफ दोज पीपल जो कह रहे हैं कि वो करप्ट हैं। मेरी अपील गवर्नर साहब से ये रहेगी कि इस मुद्दे को प्लीज़ सीरियसली देख लीजिए। हमारे पास कोई इतना अच्छा डॉक्टर नहीं है क्या, कोई एडमिनिस्ट्रेटर नहीं है जो डायरेक्टर स्कीम्स के पोस्ट पे बैठे? कब तक ये चलेगा? कब तक मोनोपली चलेगी? डेंटल कॉलेज को देखिए, 18 साल से वहाँ पे डॉक्टर रियाज फारूक वहाँ के मतलब हेड बने हुए हैं। इतना करप्शन चार्ज उस पर भी, एंटी करप्शन ब्यूरो तब विजिलेंस थी, मतलब फिर क्या फ़ायदा? अगर आप लोगों को एक स्लोगन दिया, आपकी गवर्नमेंट ने, बीजेपी ने एक स्लोगन दिया कि करप्शन फ्री कश्मीर बनाना है, जिसके साथ हम उसके साथ हैं, हम जर्नलिस्ट भी उसके साथ हैं, वी जर्नलिस्ट आर विद यू, बट प्लीज़ मेक श्योर कि एक अच्छा हेड आए जो ये इंस्टीट्यूट की बहबूदी के लिए काम करे, मिल के काम करे, सोसाइटी के लिए काम करे, लोगों के ग्रीवेंसेस सुने, ना कि कोई ऐसा बंदा जो ऑलरेडी मतलब बदनाम है कुछ चीज़ों के लिए। इस कोविड पैंडेमिक के दौरान अभी जब भी कोई पेशेंट इस केस में मुब्तला हो, वो सबसे पहले एक भरोसे से स्कीम्स ही चला जाता है। वही जब उसके साथ ऐसा धोखाधड़ी उसके साथ पेश आए तो बहुत ही गलत चीज़ है ये। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे और आपकी क्या अपील रहेगी आगे अभी गवर्नमेंट से? देखिए, हम एक सोशल कंसर्न है, आवाम की आवाज़ हमेशा कुछ लोगों ने अरबाब इख्तिदार तक पहुंचाने की कोशिश की है। हमने भी बारहा कोशिश की
कि ऐसी चीज़ों को अनदेखा किए बगैर हुकूमत वक्त और उन अफसरान तक, उन एडमिनिस्ट्रेशन में बैठे पॉलिसी मेकर हस्तियों तक पहुंचाने की, जिनका ये मानना है, जिनका ये कहना है कि हम किसी भी चीज़ को टॉलरेट नहीं कर सकते। तो ये कोशिश हमने भी की और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बाशऊर ज़िम्मेदार लोग हैं इस सोसाइटी में, उन्होंने ये बेशक ये कोशिश की। लेकिन मैंने एक बार आपको कहा कि ये अनदेखी पॉलिसी ये इशारा कर रही है कि कोई ऐसा पैटर्नेज है जहाँ कहीं ना कहीं ऐसे डिक्टेटराना तमीज़ को, ऐसे डिक्टेटराना पॉलिसीज़ को वजह करती है कि कहीं ना कहीं ये गलत होने में किसी को शायद आशीर्वाद का हाथ पीछे है। हमें यकीन है आज भी जहाँ भी ये खराफात दिखने को हैं, कहीं पर जितना भी ये लूप होल्स हैं इस बुराई का, इस बेबसी का, इस पूरे स्कैम का, इस स्कैंडल का, इन बेज़ाब्तिगियों को वाज़ह करने की ज़रूरत है, बेपर्दा करने की ज़रूरत है और ऐसे ब्लैक शीप्स, ऐसे गलत लोगों को आइडेंटिफाई करके उनको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की ज़रूरत है। हमें यकीन है हुकूमत वक्त और प्रेजेंट एडमिनिस्ट्रेशन इस सब का जायज़ा ले रही है और लॉ सुक्रोनाइजिंग एजेंसी जैसे एंटी करप्शन ब्यूरो हो, CBI हो, क्राइम ब्रांच हो या मुतल्लिका एजेंसीज़ हो, वो इस चीज़ का संजीदा नोटिस ले रही होंगी और फौरी तौर पर किसी के रिटायरमेंट से पहले एक मुतबादिल ऑप्शन वाज़ह की जाएगी जहां प्रोफेशनली महकमा सेहत का ये इंस्टीट्यूट जो एक हैसियत रखता है जम्मू कश्मीर के अपनी लेवल का, उसे मिसमार होने से बचाएगी। तो ये थी कुछ सोशल एक्टिविस्ट, सिविल सोसाइटी और जर्नलिस्ट की राय। उम्मीद है हमारी इस रिपोर्ट के बाद ऐसे मुद्दों पे कोई ना कोई इक़दाम ज़रूर उठाया जाए। ऐसी ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए बने रहिए तामिर इरशाद के साथ।